गुजरात की जीत ऐतिहासिक है। रिकॉर्ड तोड़ बहुमत से चुनाव जीते हैं, इसलिए सिर्फ भाजपा ही नहीं पूरे देश की जनता खुशी मना रही है। आप देख रहे मुख्यालय के सामने सारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता पटाखा छोड़कर और मिठाइयां खिलाकर ये खुशी मना रहे हैं। तो गुजरात की जीत स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा और गुजरात की जीत 2024 लोकसभा चुनाव का आगाज है। हिमाचल में वहाँ की रिवाज ही गजब है। वहाँ एक बार भाजपा एक बार कांग्रेस, तो दो ऐसे प्रदेश है, एक हिमाचल प्रदेश और एक राजस्थान, जो बार बार किसी दल को बहुमत नहीं देते हैं। तो आज वहाँ की जनता ने जो रिवाज बना रखा है उस रिवाज को बरकरार रखने का काम